पिछले कुछ दिनों से एक न्यूज़ सुनने को मिल रही है हमें, और सुन के बड़ा ही दुख लगा हमें। एनिमल वेलफेयर बोर्ड ऑफ इंडिया से मिस्टर सूर्य प्रताप सिंह हमारे पास आए और उन्होंने बताया मुझे कि किस तरीके से केरल में स्ट्रे डॉग्स को मारा जा रहा है, और दे वांटेड टू शो मी कि वो कैसे मार रहे हैं। तो मैं देख नहीं पाया वो, ना मैं देखना चाहता था। मैं सिर्फ ये खबर सुन के ही इतना आहत हुआ हूँ। मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि आई लव साउथ, और वहाँ के लोग इतने पढ़े लिखे लोग, एजुकेटेड लोग। हम लोग हमेशा ही ये मिसाल देते हैं कि केरल में लिटरेसी सबसे ज़्यादा है, लेकिन सबसे ज़्यादा पढ़े लोग जिस जगह पे हैं उसी जगह पे ये क्रूरटी जो है हो रही है, और इसको सुन के बहुत दुख पहुंचा है। मुझे सच में समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या बोलूं या कैसे समझाऊं या कैसे अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करूं, पर ये बहुत ही बुरा हो रहा है। और मैं आप सबसे प्रार्थना करता हूं, हाथ जोड़ के मेरी विनती है कि आप सब लोग इस मुहिम के साथ जुड़ें और हम लोग मिलके जानवरों की रक्षा करें, बिकॉज ये सबसे ज़्यादा ईमानदार है। अनकंडीशनल लव, ये बदले में कुछ नहीं चाहते, ये सिर्फ आप लोगों का प्यार चाहते हैं। और मुझे नहीं लगता कि अगर भगवान ने हमें इतनी ताकत दी है कि हम लोग कुछ किसी चीज़ को कंट्रोल करने की क्षमता रखते हैं, सो मुझे नहीं लगता कि हमें अपनी ताकत का इस्तेमाल इन बेजुबानों पे करना चाहिए। किसी अच्छी चीज़ के लिए करें ताकि कुछ पुण्य के भागी बने हम लोग। सो बार बार मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि इसको बंद करें, और ये अत्याचार है, और इन लोगों को अपना फैमिली मेम्बर समझें। आपको अगर हम लोग किसी की जान बचा नहीं सकते तो हमें किसी की जान लेने का भी हक नहीं है। ये ऊपर वाले ने उनको जान दी है, उसको देखने दीजिए। हम लोग कुछ नहीं होते, हम लोग कौन नहीं होते करने वाले। और ये प्लीज़, ये आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है, आप सब लोग आगे आइए और भगवान आपका भला करे। गॉड ब्लेस यू ऑल।